लड़की आवाज सुनते ही दीवार के पीछे छुप जाती है। देखते हैं कि लड़का और उसका असिस्टेंट दोनों साथ में इधर ही आ रहे थे और लड़की के बिना देखे वहाँ से गुजर जाते हैं। लड़की गहरी सांस लेती है और उसके बाद अपने बॉस के केबिन में जाती है। बॉस उसको देखकर ही खड़ा हो जाता है। लड़की डरते हुए बोलती है कि मैं अभी अभी ऑन ऑफिस के अंदर किसी को आते हुए देखी। लड़की का बॉस बोलता है आराम से गहरी सांस को। लड़का उसको चेयर पर बैठा देता है अपनी। उसके बाद लड़की को अपना टिफिन खोल के लड़की को खाने के लिए देता है। जेब से एक इंजेक्शन निकलता है और लड़की को लगाने जाता है तो लड़की बोल देती है। उसके लड़का बोलता है कि ठीक है आराम से तुम खाओ। और लड़की खाने जाती है तो लड़का पीछे से इंजेक्शन मार देता है और लड़की को धीरे धीरे चक्कर आने लगता है। लड़का उसे बदल बदल कर दो दिखाई देने लगते हैं, कभी किसी और का चेहरा तो कोई और का चेहरा। उसके बाद लड़का लड़की को चेयर पर रख देता है और अपने बकसैला निलियाफ ही दूसरे चेयर पर जाकर बैठ जाता है। लड़का लड़की के साथ जबरदस्ती करने लगता है और किस लेने लगता है।